हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A15 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जब भी अपने मोबाइल फ़ोन से ना कॉल पे बात करते हैं तो आपके जो है ना आवाज़ नहीं आती है, ठीक है? तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है हम कॉल पे बात करते हैं ना तो वहाँ से जो है आवाज़ नहीं आती है। तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है? देखिए, सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ये ऑप्शन आएगा, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज में डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। आपको ना इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फ़ोन का जो ऊपर की साइड में स्पीकर होता है ना, जो जिससे हम कान पे लगा के सुनते हैं, तो स्पीकर को आपको है ना हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है ना, उसमें थोड़ी बहुत धूल-मिट्टी चिपक जाती है जिसके कारण वो वहाँ से आवाज़ नहीं आती है, ठीक है ना? तो ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है स्पीकर को जिस जहाँ से हम कान पे लगा के आवाज़ सुनते हैं, ठीक है? अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, ये गूगल फाइल का ऐप होता है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ना ये 3 ऑप्शन होते हैं, 3 में से बीच वाला ऑप्शन ये टैप करना है ब्राउज़ का, ठीक है? अब आपको इस पेज में ना ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में ना नीचे की साइड ये एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम। एंड्रॉइड सिस्टम के ठीक सामने 3 डॉट का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको इस छोटे पेज में ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको एंड्रॉइड सिस्टम का ऐप इन्फो का पेज आता है। इसमें आपको नीचे स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा 0 हो जाएगा, ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने से के लिए आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट का ये ऑप्शन आएगा, इसे टैप करना है। अब आपका फ़ोन जो है आपको इस सेटिंग में लेकर आएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आपको किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लेना है या फिर आपको अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप लेना है। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो दोस्तों, मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है?